एक मच्छर। जी हाँ, सिर्फ एक मच्छर डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया का कारण बन सकते हैं। ये डेंगू का मच्छर है, ये मलेरिया का। पता कैसे चलेगा? बताओ, पहचानो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ श्रुति त्यागी और आप देख रहे हैं हेल्थ सूचना जनहित में जारी। बारिश का मौसम आ गया है और उसके साथ आए हैं टाइफॉइड, डेंगू, मलेरिया और पेट दर्द का अनवांटेड कॉम्बिनेशन। जी हाँ, सही सुना आपने, बारिश और बीमारियां साथ आते हैं। मॉनसून आते ही इंडिया में वाटरबोर्न इलनेसेस 70% बढ़ जाते हैं। डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियां नॉर्मल से 50% राइज पर होती हैं। स्टैग्नेंट, कंटामिनेटेड वाटर और सीवेज इश्यूज इस इंक्रीज का सबसे बड़ा रीजन है। कंटामिनेटेड वाटर आखिर यूज कहाँ होता है? स्ट्रीट फूड की प्रिपरेशन में, एंड दैट इंक्रीजेस gastrointestinal issues like diarrhea, acidity and more by 40%. Yes, सिर्फ यही नहीं, Indian Association of Dermatologists के according, fungal infections account to nearly 50% of skin-related OPD consultations during the monsoon season in urban India. These numbers are very much real. So, with all the monsoon fun, it is important कि आप अपनी health और surroundings का भी ध्यान रखें। घर के आसपास पानी इकट्ठा मत होने दो, घर का ही खाना खाओ और तबीयत अगर खराब हो तो रेड क्लिफ लैब से मॉनसून चेकअप करा लो, वरना बारिश आने से पहले बीमारी आ जाएगी। ये हेल्थ सूचना जनहित में जारी है, क्योंकि मौसम बदलने से पहले हेल्थ मोड को ऑन करना है। तो ये थी आज की हेल्थ सूचना जनहित में जारी। मैं हूँ श्रुति त्यागी, कैमरामैन एरिक के साथ। मिलते हैं अगले एपिसोड में।